मैं बाबू रामपाल, राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय पार्टी, और हमारे साथ में रमेश निषाद जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष वीर फूलनदेवी जन संगठन, और भाई जितेंद्र वर्मा जी, और कांग्रेस पार्टी के मऊ रानीपुर विधानसभा जो है कि प्रभारी, और भी हमारे तमाम लोग साथ में आए हैं। आज मध्य प्रदेश से प्रभारी हैं। आज मध्य प्रदेश से बहुत ही दयनीय और शर्मनाक घटना जो घटी हुई है दिन दहाड़े लवकुश नगर में अति पिछड़े समाज की महिला और 2 बच्चों का अपहरण बंदूक के नोक पर कर लिया जाता है। आतंकवादी हमला हम इसे मानते हैं। और महिला के पति और ससुर को घायल कर दिया जाता है। पूरा आतंक का माहौल बना दिया जाता है दिन दहाड़े। तो ऐसे स्थिति आती कैसे है? आखिर इन अपराधियों को संबल कौन देता है, बल कौन देता है? कहीं न कहीं लोगों का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए अपराधी हैं। तो हम मांग करते हैं राष्ट्रीय पार्टी भागीदारी न्याय मोर्चा कि पहलगाम में घटना घटी, ऑपरेशन सिंदूर चला, अच्छी बात, हम समर्थन करते हैं। लेकिन यह जो आतंकवादी घटना छतरपुर में लवकुश नगर में घटी है, इस पे कौन सा ऑपरेशन चलेगा? क्या ऑपरेशन बुलडोजर चलेगा? क्या अपराधियों को घर को गिरेगा? क्या जो संरक्षण दे रहे हैं अपराधियों को उनके ऊपर कार्रवाई होगी? और उसी गांव में 2 महीने पहले एक नाबालिग लड़की का जो है कि अपहरण होता है, उसमें अब तक पता नहीं चला कि उसमें अपहरणकर्ता कौन है, उसका अपराधी कौन है। इस तरीके से आए दिन लगातार मध्य प्रदेश में घटनाएं बढ़ रही है। हम बात करते हैं कश्मीर की, लेकिन कश्मीर जैसा वातावरण मध्य प्रदेश के छतरपुर जिले में दिख रहा है। तो आज हमने ज्ञापन एसपी महोदय छतरपुर और जिलाधिकारी महोदय छतरपुर को हमने दिया, और छतरपुर के डीएम के माध्यम से मुख्यमंत्री को, कि जल्द से जल्द इस सभी घटनाओं में जो आरोपी हैं या जो अपराधी हैं उनको गिरफ्तार करके कड़ी से कड़ी सजा हो, और बाकी क्षेत्र की जनता को सुरक्षा शासन प्रशासन दिया जाए। बहुत घटनाएं तो ऐसी घट रही है कि जो कि एफआईआर दर्ज नहीं होता है, डांट करके भगा दिया जाता है। इससे अपराध बढ़ता, अपराधियों का मनोबल बढ़ता है। तो अपराधियों को सजा मिले जिससे कि अपराध कम हो, इस मांग को लेकर के आज हम लोग आए हैं। अगर हमारी बातें नहीं मानेगी, मांग नहीं माना गया, तो जल्द ही भागीदारी न्याय मोर्चा और इंडिया गठबंधन के हमारे साथी राष्ट्रीय पार्टी वीर फूलनदेवी जन संगठन के लोग, हम लोग भोपाल में एक लंबा आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे, जिसकी जिम्मेदारी शासन प्रशासन की होगी। जानना चाहेंगे कहाँ से? सबसे पहले आपके चैनल को बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है रमेश चंद्र निषाद और वीर फूलनदेवी जन संगठन का मैं संस्थापक हूं एवं राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं भारतीय मानव समाज पार्टी का मध्य प्रदेश का प्रभारी हूं। और आज जो मध्य प्रदेश में भागीदारी न्याय मोर्चा एवं इंडिया गठबंधन के द्वारा यहाँ जो है लवकुश नगर में जो घटना हुई है, एक पाल समाज की बच्ची के साथ, 2 बच्चियों के साथ, एवं एक नौगांव में प्रजापति समाज, और मध्य प्रदेश टीकमगढ़ जिले में 3 घटनाएं हुई हैं। एक हमारे मथुरा प्रसाद निषाद की हत्या हुई है, एक हमारे हन्नू रैकवार जी हैं जिनके दिन दहाड़े लूट हो जाती है लेकिन रिपोर्ट नहीं लिखी जाती है, एक हमारी मीरा रैकवार हैं चंदेरा थाना टीकमगढ़ से, उनको अश्लील हरकतें करने के बाद गुप्त जगह काट लिया जाता है लेकिन अपराधियों पर मुकदमा पुलिस प्रशासन द्वारा नहीं लिखा गया है। इन तमाम मुद्दों को लेकर के हम यहाँ जिलाधिकारी महोदय को ज्ञापन दिया है कि मध्य प्रदेश के शासन प्रशासन को ये ज्ञापन भेजिए कि ये सरकार के जो बैठे हुए नुमाइंदे हैं, ये गरीबों ने इनको जिता करके आपको यहाँ का मुख्यमंत्री बनाया है, और गरीबों के साथ जो अन्याय अत्याचार हो रहा है, अगर इसको नहीं रोका गया तो भागीदारी न्याय मोर्चा वीर फूलनदेवी जन संगठन यहाँ जगह जगह ज्ञापन दे करके मध्य प्रदेश सरकार को घेरने का काम करेगी। और हम लोग इधर मध्य प्रदेश में देख रहे हैं कि यहाँ चाहे जिला मुख्यालय हो, चाहे एसएसपी मुख्यालय हो, यहाँ पर हमें फरियादी घूमते रहते हैं, थाने में भी घूमते रहते हैं, लेकिन उन्हें न्याय नहीं मिलता है। इसके मैं निवेदन करना चाहता हूँ मध्य प्रदेश के मोहन यादव मुख्यमंत्री जी से कि यहाँ इनके लिए एक स्पेशल काउंटर खोला जाए जिसमें स्पेशली उनकी समस्याओं का निदान हो। और यहाँ हमारे एक और बड़ी समस्या है, एक जब तब संगठन चल रहा है जिसमें 3 लाख कंपनियों का पैसा फंसा हुआ है, जिसमें हमारे लोग रोजाना ज्ञापन दे रहे हैं। इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय मदन लाल आजाद हैं, और सहारा इंडिया, पल्स जैसी कंपनियों का पैसा खा गई है ये सरकार। मैं इस मध्य प्रदेश सरकार से अपील करना चाहता हूं कि बाट सेक्ट 19 लागू करे, जिसके तहत जिन ठगों ने इस पैसे को खा लिया है वो किसी ठगों का नहीं था, गरीबों की गाड़ी कमाई थी। 1-1 रुपया करके शादी विवाह के लिए गरीबों ने, बच्चियों के लिए, अपने मकान के लिए,
अन्य चीजों के लिए रखा था, वो सरकार खा चुकी है, उसको देना नहीं चाहती है। अभी आपने सीएसपी साहब को आवेदन दिया है, क्या आश्वासन मिला है आपको? एसपी महोदय ने आश्वासन दिया है कि मैं मध्य प्रदेश में जो भी हमारा ये घटना है उन पे मैं लेकर के इन पे कानूनी कार्रवाई करूंगा और मध्य प्रदेश शासन को भी भेजूंगा। और हमारी यह मांग भी है कि अगर ये नहीं करते तो हम लोग भी सरकार को घेरने का काम करेंगे। हमारे बाबूराम पाल जी, रामधनी बिंद जी, हमारे जितेंद्र वर्मा जी, छक्कीलाल निषाद जी, हमारे रामपाल निषाद जी और हमारे साथी हैं पाल साहब, हमारे मिश्रा जी, तमाम साथी आए हैं। अभी हम लोग कम संख्या में आए हैं। ये फूलन देवी का संगठन है, ये बहुत बड़ा संगठन है, मधुमक्खियों से कम नहीं है। अगर सरकार नहीं सुनती है तो हम सरकार को घेरेंगे और गरीबों के लिए लड़ाई लड़ेंगे, रोड से लेके सदन तक और सदन से लेके गांव तक। ये लड़ाई वीर फूलन देवी जन संगठन का राष्ट्रीय अध्यक्ष घोषणा करता है कि ये लड़ाई लड़ना अनिवार्य है। मध्य प्रदेश में बिल्कुल अनदेखी हो रही है प्रशासन और शासन के द्वारा।